इसीलिए कहते हैं और दिए काटेंगे ही। दोनों तो मिले हुए हैं जी ये संतोष। अब पूछे तो कहें कैसे ना वैसे ओकरा बारे में शिकायत करते हैं, वो करते हैं। और ये कहने की बात अपन बात अपन दोनों किसी को बता देना है।
भैया साहब घर द्वार बनेगा जी। देख रहे हैं काटेगा तो काटेगा। तो गाइस तो देख सकते हैं कि अभी हम लोग थोड़ी देर में डुमरिया पहुंचने वाले हैं बिहार। और नॉइजिंग तो बहुत ज़्यादा आता होगा, पता है। और ये जो एयर है, एयर की प्रेशर एक्टिवेट करते हैं तो हम लोग हवा की दवा महसूस करके आते हैं, जिसके वजह से खाता पकड़ के आवाज़ आती होगी। बनी रहिए, हम देख सकते हैं आगे की ओर हम पहुँच रहे हैं। एंड ट्रैफिक तो अच्छा ही होता है कैसे, बट ट्रैफिक अभी काफ़ी देखती है इमामगंज में। अब ज़्यादातर ट्रैफिक को इमामगंज में देखने को मिलता है, देखी जाए तो देख सकते हैं यहाँ पे लोग ड्राइवर करके चलाना अच्छी बात है, रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना अपनी की बहुत अच्छी बात है। चलो, अरे यार गाड़ी बंद कर दिया यार, बंदा की गाड़ी बंद हो गई थी जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा था। हम तो आगे निकलते हैं, हर एक ट्रेन है जो यहाँ पे शूट होने वाली है, कहाँ पे ओपन कर रहे हैं तो नहीं पता, कोशिश करते हैं कि देखिए। पूरा मार्केट है इस तरह का, डुमरिया का मार्केट में कुछ इस तरह से भीड़ रहते हैं, भीड़ नहीं है, भीड़ तो इतना रहते हैं कि थोड़ा सा बाइक जाने के आसपास ही यानी पास ही नहीं मिल गया, नहीं मिल पाते हैं। हम अभी फिलहाल जा रहे हैं जियो ऑफिस केयर है, देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा जियो ऑफिस केयर दिखा। बाबू आराम से आगे चलते हैं, धीरे धीरे आगे जाना है, ये जरूरी है। अपने एरिया में सब फेमस होने वाला है। धीरे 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 मंजिल की ओर पहुँचते जा रहे हैं, देखिए। मुझे फनी बात देखा, जाओ जाओ जाओ, पार होना जी जल्दी। एक अचंभा हो जाते हैं बच्चे लोग, पता नहीं क्या है। गौतम अवामा स्वानम दत्ता पत्तम मृदम पत्तम, ये न्यू दिल्ली पब्लिक मेरा फ्रेंड का स्कूल का उद्घाटन हो रहा है, समझ गए? तो हम लोग को दिख रहा होगा फ्रेंड स्कूल एजुकेशन बैच। हम लोग बच्ची मिल जाती है
बाद चलते हैं आगे की ओर। आप लोग लोकेशन कैसा लग रहा है बोलते जाएंगे। और कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर, क्योंकि हमारे बिहार क्षेत्र का है ये सब लोकेशन बढ़िया। और यह स्कूल है कस्तूरबा विद्यालय जिसे बोला जाता है, जहाँ पे बालिकाएं से पढ़ाई करती हैं। उसमें हर एक तरह की सुविधाओं को प्रोवाइड कराया जाता है। तो ये है स्कूल, आपको दिख रहा होगा बच्चे लोग अंदर में खेलते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे ऐसे मोड़ है ना, ट्रैफिक से अच्छे तरीके से जाना चाहिए यार। तो यहाँ पे स्कूलें हैं, देख सकते हैं भी बन रहे हैं। और वो है स्कूल दिखा आप लोग को। स्टूडेंट तो हैं काफ़ी ज़्यादा स्कूल में। यहाँ क्या करते हैं देख रहे हैं। देखते हैं दीदी है ना, दूसरे कोई है, 3 लेते हैं ना दीदी को। ये रहा कुछ अपना ग्रामीण क्षेत्रों का नज़ारा। आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्रों में खाद की सुविधाएं हैं, बहुत तरह तरह की बातें होती है। और इसके बाद हम लॉस करते हैं इस ब्लॉग को, 3 हो चुके हैं गाँव में। तो